मैंने पढ़ा है कुछ ऐसी मछलियों के बारे में जो हूबहू इंसानों जैसी आवाजें निकालती है। जी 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 जी, समुद्र में बहुत सारी तो वेल्स हैं जो जिनकी ध्वनि मनुष्य से मिलती जुलती है। अच्छा, जैसे कि एक बेलुगा वेल है, आप इंटरनेट पे देखिए, वो अनेक ध्वनियां निकालती है। जैसे उनमें से एक सीटी है। एक आवाज है, बहुत बहुत ही प्रसिद्ध आवाज है, वो ये है, ओ ओ, लगता कोई पुकार रहा है। सी लायन है एक, तो सी लायन की बहुत सारी प्रजाति हैं। एक है जो तो हूबहू ये कहती है, ओह, बिल्कुल हूबहू इंसानों जैसी हूबहू। आवाजें निकालती है। हाँ जी, हाँ जी। ये ओ आपने वाली। सुनी है खुद? मैंने स्वयं सुनी, उसके बाद ही मैंने बताया। एक सी लायन है वो जैसे आदमी उल्टी करता है ऐसी वाली आवाज निकाल। और जो सी लायंस हैं, वेल्स हैं, इनको बहुत शौक होता है कि जहाजों के, बोट के पास आने का। ये क्यूरियस होते हैं। नाविक कहेंगे, भाई पूर्णिमा की रात थी, फुल मून, भाई आवाजें आ रही थी।